سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. حضرت الأمير کا خطبہ اتنا جامع تھا، اس پر اس مزید کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بہار تقریریں اس کے بعد ہوئی ہیں، میں بھی کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. لوگ انداز بیان رنگ بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں بات ہے. حضرات، میں اپنی عادت اور مزاج کے مطابق کچھ تاریخی باتیں کرنے کا اور کچھ حوالے دینے کا آدمی. ہمارے بڑے شریر میں یہ تاریخ، جس کو آپ تاریخ پاکستان کہہ لیں یا ہندوستان میں اسلامی نظام حکومت سے تعبیر کر لیں، بڑے شریر باپ ہند میں اس کا آغاز اکبر کے زمانے میں ہوا، اور مجدد ثانی رحمت اللہ علیہ اس کے بانی. اکبر مغل اعظم تھا، اگرچہ انہیں مغل اعظم کہا جاتا ہے، اور اکبر کے زمانے میں سیکولر نظام کا بھائی تھا. اس کے برس مجدد سرحدی رحمت اللہ علیہ دو قومی دیا کہ الگ الگ بات آگے بڑی خاص مقصد میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں. اس کے بعد یہ تاریخ شاہ ولی اللہ محدود بھی رحمت اللہ علیہ ان کے بیٹے ان کے عزیزوں کے ہاتھ میں آئی. شاہ ولی اللہ نے اسلامی حکومت کا ایک نقشہ پیش کیا وزارت الخطاب. ان کے صاحبزادے سید عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ ہیں اس دور کے حالات میں انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ. ان کے موتے اسماعیل سید رحمۃ اللہ علیہ نے اس بڑے تبیر میں عملاً جہاد کے ساتھ ایک اسلامی مملکت قائم کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد یہ تاریخ علماء کے ہاتھ میں رہی ہے. میں تسلیم کرتا ہوں شاہ اسماعیل سید رحمۃ اللہ علیہ کی فوج میں اہل حدیث بھی تھے اور احناف بھی، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں، میں نے ایک بہت بڑے اجلاس میں جو علماء کا اجلاس تھا عرض کیا تھا، اگر ہمیں اس ملک میں کچھ کرنا ہے تو مدارس میں مساجد میں ہمٹی بن جائے لذیذ بن جائے، لیکن اگر ملک میں کوئی کام کرنا ہے، سیاستیات میں کام کردار ادا کرنا ہے تو ہمٹی ہے لذیذ کی بجائے ایک مشترکہ نام لے کر میدان میں آئیے، اس کا نام ہے بابی. بابی بھائی مہاراج ہمارے شاہ ولی اللہ ہیں، شاہ عبدالعزیز ہیں، مولانا شاہ شہید ہیں اور اکابر علماء. جہاں تک تاریخ پاکستان کا تعلق ہے، آپ سبھی سے جانتے ہیں اس میں جن حضرات کی خدمات ہیں، شاہ سید ہیں، علامہ اقبال ہیں، آج آزم کہانی آپ اس لیے سنائی کہ آج ایک لیڈر دہانہ آدمی جس کا نام رسول بخش ہے اور اس کو کیا کہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں فریجو نہیں ہے، فریجو ہے. اس کا بیان پچھلے دنوں آیا ہے. وہ کہتا ہے مجدد سرحدی کا، شاہ ولی اللہ کا، محمد بن قاسم کا، سر سید کا، اقبال کا، تاج اعظم کا، قرآن نہیں لکھا،
के जो हमारे अकाबर हैं वो कौन हैं? अब्दुल लतीफ वो शायद हैं जी, और जो सर मस्त हैं खाजा फरीद हैं, बाबा कुल्ली शाह हैं और सुल्तान बहादुर हैं। कहते ये हमारे अकाबर, हम इस मुल्क में वो चाहते हैं, ये लोग चाहते हैं। ये क्या एक लोग अर्ज करता हो, ये कम इलम सूबी थे, इनके तसव्वुर में इस्लाम कम था, अरबी तसव्वुर, ईरान का तसव्वुर, वैदिक तसव्वुर, हिंदुस्तान का तसव्वुर, महात्माओं का तसव्वुर, सब इन्हें तसव्वुर में शामिल है। हम जो समझते हैं समझते हैं, लेकिन हम उन्हें ये बता देने के लिए तैयार नहीं है कि कौमी हीरो को बुलाया जाए। नतीजों साहब ने उसी बयान में कहा है कि हम बस इकदार आएंगे तो अहले पाकिस्तान को एक नजरिए नया नजरिया पाकिस्तान है। इसका मतलब ये है कि पहला नजरिया है इसको आप जानते हैं सुनते हैं, वो नजरिया पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। कहते हम आकर नया नजरिया पाकिस्तान में, मैंने इसकी अर्ज किया है इस वक्त जो मुल्क में इस्लामी आइन की पोजिशन है, मैं समझता हूं चार ग्रुप है। एक ग्रुप है सेकुलर जहन का, तो जवाब कीजिए मैंने शान नहीं करूँ कि नवाब दादा रसूलुल्लाह सेकुलर निजाम का हामी है, असलर खान सेकुलर निजाम का हामी है, अली खान सेकुलर निजाम का हामी है, ये पीपल पार्टी ये सोशलिज्म की हामी है। और तो की बात यह है हमारे उलमा इस्लाम इनके साथ हमने मिलकर काम किया, मुझे खुश और वाजिब है मैंने मुफ्ती महमूद बलून के साथ काम किया, जिनके साथ हमने काम किया उनका साहिबजादा आज कहा। मैंने मुल्तान के शहर में जाकर ये बात कही थी कि गली रोजे चाहे तीर की नाराज गली रोने चाहे तीर के नाराज ना सकूं कि मुझे तीरा हैरान कर सकते हैं। दूसरा नजरिया इस मुल्क में हुकूमत का है, मैं स्टेट की हिदायात मानने का आदि। दूसरा नजरिया हमारी हुकूमत का है जो आपने पहले सुना नवी तरमीम दे, इसका मतलब यह है कि इससे पहले तिहत्तर के आइन में आठ तरमीमें हो चुकी हैं, ये नवी है, इसके बहुत से नकायस आ सकते हैं। मैं जो इस सिलसिले में कहना चाहता हूं वो जैसे कि मेरे अजीज प्रोफेसर सईद साहब ने कहा कि दस्तूर पाकिस्तान को दफन किया गया है कि कुछ सुनने से वादा है और शरीय अदालत से कोई कार नहीं कर सकते। हम समझते हैं जिस मुल्क का दस्तूर इस्लामी नहीं है उसका आइन कभी इस्लामी हो ही नहीं, आइन तो दस्तूर की बुनियाद पर होता है। अब आप सोचेंगे कि दस्तूर ने क्या, मैं आपसे अर्ज करता हूं मैं तो आ रही हूं मेरी समझ के मुताबिक इस दस्तूर में सन तिहत्तर का हो या तरमीमों की बात हो, 20 ऐसे दफात हैं जो कुरान हदीस और इस्लाम के खिलाफ 20 दफात हैं। मिसाल के तौर पर आज के दस्तूर में पाकिस्तान के दस्तूर में ये दफा मौजूद है कि कातिल को हाई सेशन कोर्ट मौत की सजा देता, हाई कोर्ट उसकी सजा बहाल रखता, सुप्रीम कोर्ट उसकी सजा बहाल रखता है, लेकिन गवर्नर और सदर को इख्तियार है उसको माफ करना। आप आइए कातिल को माफ करना कातिल के पुरस्कार का काम है या गवर्नर साहब का काम है और सदर मुल्क का काम है? हमारे दस्तूर में सदर और गवर्नर साहिबान जो है और प्राइम मिनिस्टर जो है उसको किसी अदालत में हाजिर होने से मसूला कर क्या कोई अदालत में तो समझ आ ही नहीं कर सकती, किसी अदालत में वहां नहीं सकते, तो गवर्नर और सदर होते हुए उनका जो समा कह भी हो सकता है।
क्या आपके सिद्धांत है, क्या आपके परिवार आसनी अपने दौर की अदालतों में हाजिर नहीं हुए, अगर तुम हाजिर नहीं हुए, अगर बड़ी गर्म अलावा जो अदालत में हाजिर नहीं हुए, आपके दस्तूर में सदस्य का हंगामी अख्तियार आपके लिए आपके बुनियादी हकूक को अदल करने का अख्तियार हासिल है। मैंने निशान देखी है कि 20 दफा आपके दस्तूर में ऐसे अख्तियार चला, इसलिए हम नवी कभी पर ही मानते जिसने दस्तूर को कदम किया जा। तीसरा ग्रोह इस मुल्क में हमारे वहां आकर मौलाना मुहतरम ने बजा फरमाया कि हम शरीयत बिल के लिए और इस्लामी आयरिंग के लिए अपने अंदर जज्ब पैदा कर सकते हैं, जज्ब पैदा करनी चाहिए, लेकिन अर्थ यह है कि हम दूसरे लोगों से शरीयत बिल पेश करने वाले हैं, दूसरे जो अल्लाह हैं उनसे भी दरखास्त करते हैं वो भी अपने ये मेरा सफर है अजीज की तरफ से शरीयत बिल ने जमीने चाह चुकी और हमने अपने मसल के करीब करने की चाह चुकी, जहां ये कहते हैं कि जैसे जैसे मकबूल हो जाए गनीमत है वैसे हम दूसरे अल्लाह से याद करते हैं, तो खुदा आप ही जी मुंह से बाहर आइए, तकलीफ जामत छोड़िए, किताब सुनो की रोशनी में ऐ हदीस में जो तमाम किताब ये पेश की है उसको दोबारा पढ़ाइए। और चौथा और आखिरी जुमला ये है कि चौथे नंबर पर हम ऐ हदीस हैं, हमारे रवायात बड़ी शानदार है, हमने इस मुल्क में काम किया है और एक दौर तक हमने ये जंगे आजादी की हिस्सा नहीं लिया, क्यादत की है, हमने जंगे आजादी की क्यादत की है, हमारी खिदमत सबसे ज्यादा है और आज भी किताब सुन्नत के लिए अगर कोई जमात मुखलिस है तो सबसे ज्यादा आपकी जमात मुखलिस है, लेकिन आप किसी की कुर्बानी करनी चाहते हैं, आप कुर्बानी दें, इस्लाम लाएं, शरीयत बिल की हिमायत करें, जिक्र उसमें आपकी जमीन तस्लीम करने के लिए जो उसके अलावा पर अपना असर डालें। मैं समझता हूं कि ऐ हदीस की जिम्मेदारी सबसे ज्यादा है, क्योंकि किताब व सुन्नत पर अमल करना और इसको नाफिज करना हमारी तारीख है और आज भी सबसे ज्यादा हमारी जिम्मेदारी है, और उनका काम तो चल जाएगा लेकिन हमारा काम भी चलेगा। इन चंद गुजारिश के बाद मैं आपसे छोड़ देता हूँ।